our print media, electronic media, and as social media for coming this event. It's M4M movie, Motive for Murder. I'm debuting as a director for this movie, and this is I'm releasing in several languages. Especially I'm doing this movie in Hindi and as well as Telugu. I'm introducing Jo Sharma as an American actress. She is the main heroine, main female lead in this movie. And of course, Sambit Acharya, who is a star in Odisha industry. He is coming soon. Probably he will be here in 5-10 minutes. But anyway, I am introducing him also in Hindi and as well as Telugu as a hero. As I said, I am releasing this movie in Telugu, Hindi, of course, in Tamil, Malayalam, and as well as Kannada. And simultaneously, I am releasing this movie in the US also. This is like a pan-world movie. So I really appreciate Mr. Bokhadia ji and Gauraji for coming and launching our M4M title launch teaser. Rakesh ji. And of course, Rakesh ji is the one who is main person of arranging this meet. And I thank you very much, thank Rakesh you, ji. Welcome. For coming. Of course, my friend, I met him after 25 years, Mr. Gupta. Please come, Gupta ji. Please come and have a seat. And he is also from the US and he came here. And please have a seat, Mr. Gupta ji. Ashok Gupta. Thank you very much, Mr. Ashok Gupta, for witnessing this event. And once again, thank the entire media. Please make it a grand success. And again, I thank you very much for Mr. Bokhadia ji and as well as Gauru ji and Rakesh ji. And of course, my heroine. And if I miss something, I want to actually, this is a teamwork what I have done. So my team is actually right now in Hyderabad. I suddenly came here. Especially thanks to entire my team, my DOP, my editor. My DOP is Santosh Shanamani. Editor is Pavan, Anand Pavan. And VFX is Salar Fame. VFX is also, his name is also Pavan. And of course, my direction department, especially Rahul Adabala and Suresh. And of course, there are other people also involved in this. So this is a teamwork, and I want to thank my entire team also with this press meet. Thank you very much again. All the producers. And, producers and of course, there are some people who also involved. And Gaurav Agarwal. SNS Vasu from the US. So Manish ji, Chetan, and also PLK Reddy. They're all actually helping for this M4M movie. Thank you very much again. And thank you, and let me ask Gauru. आप सब जानते हैं, मैं सबको नमस्ते प्रणाम और आपका वेलकम टू बॉलीवुड इंडस्ट्री. थैंक यू. आई एम आल्सो फ्रॉम पार्ट ऑफ द साउथ. मोस्ट ऑफ द फिल्म आई प्रोड्यूस इन मद्रास. ओके. एंड फॉर इन्फॉर्मेशन, आई हैव डायरेक्टेड 5 पिक्चर टू रजनीकांत. Okay. So my office is, everything is in Madras, so I'm part of Madras and Hyderabad also I have office. So I welcome on behalf of entire Bombay film industry. And personally, achha, ab dekhiye, you everybody knows my nature. Ab 2 minute mein, 1 minute mein toh samajh nahi aata. Actually, Rakesh ji ko isko ek do baar aur chalana chahiye. Toh pakad mein aata hai. Otherwise, malum bhi nahi padta, aaya gaya 1-1.5 minute mein. Would you please do one more time? We'll play one more time. Sound acha na hai. Sir, media. Otherwise, ye bhi formality kar rahe hai, main bhi formality kar raha hu. Nahi, ek baar chalayenge. Kamna hai. Aur बाकी सर ईश्वर है, बालाजी लेके बैठे आप तिरुपति में. थैंक यू. सो सब अच्छा होगा सर. थैंक यू. थैंक यू. थैंक यू सो मच. टीजर बढ़िया ना, ताली दो बार बजा दी. तो सो थैंक यू एवरीवन. मैं मुंबई से ही हूँ. Even though born in Hyderabad, I studied in Nagpur and Mumbai, so I'm like half Maharashtrian.
I lived in Andheri West, so it's like in a familiar place. मैं वापस आ गई यहाँ. फिलहाल तो मैं अमेरिका में हूँ. तो मोहन बटला पटला जी इज लाइक मेंटर एंड उसने मुझे हीरोइन जैसा भी इंट्रोड्यूस कर रहे बहुत बिग स्केल में. तो मैं बहुत खुश नसीब हूँ कि इतना बड़ा प्रोजेक्ट में हीरोइन जैसा प्ले करना इज लाइक अ लॉट ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड दिस इज लाइक अ साइकोलॉजिकल थ्रिलर. तो ऑल द टीम इज सो एक्सपीरियंस्ड एंड इतने बड़े बड़े हस्तियाँ हैं. और अभी मुंबई से भी हम सोच रहे कि यहाँ के एक्टर्स को भी पैरेलली शूट करेंगे और तेलुगु के एक्टर्स भी शूट करेंगे ताकि ये मुंबई इट विल बी लाइक मच मोर लोकल टू व्हेन वी रिलीज इन हिंदी. तो बहुत इम्पोर्टेंट है कि यहाँ के एक्टर्स को भी इन्वॉल्व करें. तो वो राकेश जी से हम बात करेंगे एंड सोचेंगे कि यू नो कौन कौन एक्टर्स को भी हम यहाँ से रोल्स में पैरेलली तेलुगु और हिंदी दोनों एक्टर्स को इन्वॉल्व कर सकते हैं. एंड आई एम ऑल्सो इन फ्रॉम यूनाइटेड स्टेट्स. आई एम ऑल्सो एम्बेसडर फॉर फेडरेशन ऑफ इंडो अमेरिकन एसोसिएशन फॉग. तो वी ऑलवेज कॉल ऑल द सेलिब्रिटीज, शाहरुख खान, एवरी वन, अमिताभ बच्चन जी आए थे हमारे यहाँ. सो एवरी ईयर ऑगस्ट 15th को हम बहुत बड़ा परेड करते हैं. तो ऑल बॉलीवुड एक्टर्स, सब पता है मुझे, ऑलमोस्ट लाइक 70 एक्टर्स. धर्मेंद्र जी अभी है वहाँ एज वी स्पीक. तो बींग अगेन पार्ट ऑफ द कम्युनिटी इन बॉलीवुड, मुझे बहुत खुशी हो रही है कि यू नो अपने लोगों के साथ फिर से मिलजुल हो रही है अभी. एंड आगे के प्रोजेक्ट्स भी हम बॉलीवुड और हॉलीवुड के इंट्रैक्शन जैसे करेंगे वो प्लान कर रहे हैं हम, क्योंकि ये मूवी तेलुगु, हिंदी और इंग्लिश में भी रिलीज करने के लिए कोशिश कर रहे हैं हम, ताकि वो हॉलीवुड में भी डायरेक्ट रिलीज होगा और ऑस्कर्स वो सबके लिए भी एंट्री होगा. तो सोच कुछ बड़ा प्लान कर रहे हैं जी हम. तो वी आर वेरी फॉर्चुनेट. बकोडिया जी, आप इतने बड़े हस्ती हमारे यहाँ आए थे. एंड गौरव जी, थैंक्स फॉर हैविंग द ऑनर. कुमार मोहन जी वो सबसे बड़ा हस्ती है. हाँ, कुमार मोहन जी नमस्ते आपको. मैंने ये भी है. और राकेश जी, राकेश अग्रवाल जी तो हमारा पुराने दोस्त बोल सकते हैं हम फॉग में. तो ही इज लाइक द बैकबोन हु इज ऑलवेज कोलैबोरेटिंग फ्रॉम इंडिया. सो जितने सारे एक्टर्स आएंगे पूरा कोलैबोरेशन राकेश जी के हाथ से होती है. डॉक्टर जापरा जी इज लाइक यू नो कोलैबोरेटेड विद ऑल दिस. एंड कमिंग टू आवर मूवी M4M, मोटिव फॉर मर्डर, दिस इज लाइक अ साइकोलॉजिकल थ्रिलर. इसमें द प्लॉट इज सो ग्रिपिंग. अब पूरा मूवी जैसे KGF, RRR जितना हिट हुआ ना, ये स्मॉल बजट में बन रहा है लेकिन ये इतना बड़ा हिट होगा. आप फिर वापस आएंगे हम 2-3 महीने में, आप खुद ही बोलेंगे कि जो हम बोले वो सच में हुआ बोल के. इट्स वेरी वेरी ग्रिपिंग स्टोरी एंड ही इज़ वन ऑफ द स्क्रिप्ट राइटर टू. आई एम वन ऑफ द राइटर एंड दिस वन मोर पर्सन. सो वी वर्कड ऑन इट फॉर 1.5 ईयर. इतने सारे वर्शंस टेकिंग इन टू डिफरेंट कंसिडरेशन. द म्यूजिक डायरेक्टर इज लाइक अ यंग गाय बट ही इज स्टूडेंट ऑफ AR रहमान. सो लाइक अ किलर प्रोजेक्ट द बैकग्राउंड म्यूजिक. एंड वी ऑल्सो हैव द एक्टर्स. एवरी एक्टर वी आर टेकिंग इन साउथ हु इज डूइंग, दे आर ऑल वेरी एक्सपीरियंस्ड इवन फ्रॉम वॉइस आर्टिस्ट, राइट. सो एवरी वन इज लाइक अ वेरी बिग अवार्ड विनर्स लाइक पोसानी और शुभलेख सुधाकर, ऑल दिस वेरी बिग एक्सपीरियंस्ड आर्टिस्ट. सो आई एम वेरी फॉर्चुनेट कि M4M मूवी इज गोइंग ऑन अ बिग स्केल. सो वी वॉन्ट ऑल द बॉम्बे पीपल प्लीज कम एंड मेक अस पार्ट ऑफ योर्स एज अ इन्वेस्टर्स, एज अ टीम, एक्टर्स, जो भी हो. बिकॉज अभी साउथ टॉलीवुड तेलुगु इज डोमिनेटिंग एवरीवेयर एंड वी वॉन्ट ऑल ऑफ यू गाइज टू ऑल्सो स्टार्ट कोलेबरेटिंग एंड डूइंग बिग. सो प्लीज कम. एनी अदर पॉइंट रंडी? थैंक यू. सो थैंक यू सो मच फॉर ऑल द मीडिया. आपको देखकर बहुत खुशी हो रही है. तो नमस्कार एंड कीप सपोर्टिंग अस एंड मेक दिस अ वेरी बिग हिट. ये तो वर्ल्ड वाइड रिलीज हो रही है, US एंड इंडिया में तो, बिकॉज आई एम फ्रॉम यूनाइटेड स्टेट्स. आई एम गोइंग टू मेक इट रियली बिग. तो मुंबई में बहुत सारा प्रमोशन होगी, आप सबके सपोर्ट बहुत चाहिए हमको. थैंक यू. बहुत अच्छा है एंड उनको ऑलरेडी पता है कि फिल्म बहुत बड़ी हिट होने वाली है. सो मैं उनकी कॉन्फिडेंस के अंदर सिर्फ अपनी गुड विशेस ऐड करना चाहता हूँ. आई होप एवरी वर्ड दैट यू सेड टर्न्स आउट टू बी ट्रू. आई थिंक बहुत अच्छा वक्त है जब नॉट जस्ट फ्रॉम ऑल ओवर इंडिया बट ऑल ओवर द वर्ल्ड पीपल आर नाउ वेरी हैप्पीली कोलैबोरेटिंग विद ईच अदर. एंड एक बहुत अच्छा माहौल है, एक बहुत अच्छा एम्बियंस है जहाँ पर कंड्यूसिव हो गया है कि हम अलग अलग लैंग्वेजेस के बैरियर्स को पीछे छोड़कर, अलग अलग बैकग्राउंड्स के बैरियर्स को पीछे छोड़कर पैन वर्ल्ड फिल्म्स बना सकें. कुछ हॉलीवुड फिल्म्स हमारे देश में अमेरिका से पहले रिलीज होती हैं. सिमिलरली हमारी कुछ फिल्म्स को भी ऑल ओवर द वर्ल्ड उसी पैमाने पर रिलीज होना चाहिए
ये उसी दिशा में एक और अच्छा बड़ा कदम है. आई एम हियर जस्ट टू गिव माय गुड विशेस एंड टू एंडोर्स देयर गुड इंटेंशंस. ऑल द बेस्ट. थैंक यू. जस्ट गुड विशेस टू जो शर्मा एंड डायरेक्टर एंड थैंक यू मिस्टर गौरव एंड बुकाड़िया जी टू स्पेयरिंग देयर वैल्यूएबल टाइम कमिंग हियर. Although we were late, but they adjusted it, and thank you for that. So I want to tell one more thing, that I am introducing this music director. He's a very talented guy. He is from Chennai, very young man. He's about only 30 years old, and he has done a fantastic job for this teaser. And I am introducing him again. I proudly say that he is one of the best music directors in the near future. I'm sorry. Right now, this is a thriller. This is a murder mystery thriller. So I don't want to say that how many songs. There are a couple of songs. So related to the story only. It's not like a movie, like a regular movie, that songs ko aisa banana aisa nahi hai. But there are some music is there, definitely. But the background according score. According to the script. Right. Situation, but background score plays the vital role. Musical, but especially this suspense thriller murder mystery. Background score makes a lot of different effects, VFX, background score. These will play my vital role. Vital role, sir. क्या plan से आगे जिस तरह से मतलब film दिखाने वाले हो आप आगे क्या? Planning to start. Actually, the movie I shot only for 1.5 days. Just 1.5 day shot. I did it, and I am doing the regular shooting from end of January. January, sir. It's only 1.5 day, just for. टाइटल टीजर लॉन्च के लिए शूट करके सो आई डिड दिस कट. दिस इज नॉट द एंटायर मूवी, इट्स ओनली 1.5 डे. जी कौन दिखाकर कहीं और नजर आ रहा है जी? कुछ हम एक्टर्स का यही है ना, अलग अलग फिल्म, अलग अलग कहानी, अलग अलग रूप. तो ये अभी इन प्रोसेस का ही इन बिटवीन है. मैं सोच रहा था कि आज मैं आऊँ कि ना आऊँ, पर इनके लिए आना जरूरी था और इनको विशेज देनी जरूरी थी. बट थोड़ा सा इंतजार कर लेते हैं, फिर हम भी एक अनाउंसमेंट कर लेंगे बताने के लिए कि क्या हो रहा है. करेक्ट. वो कुछ बताने वाले नहीं है आप. उसके लिए इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस जब फिल्म की होगी जब पूछेगा तब वो समझ में आ जाएगा. आई वॉन्ट टू एड वन मोर फ्यू मोर थिंग्स. दैट हीरो संबित आचार्य, ही गॉट लेट इन द एयरपोर्ट. I think he must be there in 5 minutes outside. Photo कर लेंगे ना उसको. हाँ, तो at least please stay for a few minutes. Yeah, because we'll stay. We'll just click photo. Sure, sure. हाँ, sure, sure, sure. Thank you very much. All the best to you. First of all, सबको सॉरी बोलना चाहता हूँ बिकॉज थोड़ा लेट हो गया हमें, बिकॉज ऑफ फ्लाइट डिले हो गया था. और फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक थैंक यू मोहन सर, हमारा डायरेक्टर कम प्रोड्यूसर वही है, और उनके वजह से मैं आज ये इधर हूँ आपके सामने. सो थैंक यू सो मच अगेन मोहन सर, एंड वंस अगेन थैंक्स शर्मा जी माई कोस्टर, बिकॉज उनके वजह से भी मोहन सर के सपोर्ट मिल के मैं इधर हूँ. और मैं बोलूँगा कि ये मूवी एम फॉर एम, आप जो देख रहे हैं पोस्टर पीछे मोटिव फॉर मर्डर, इट्स नॉट ए मूवी फॉर मी, इट्स ए इमोशन फॉर मी. बिकॉज ये मूवी को लेके बहुत सारी उम्मीद हमारे हैं, हम अकेला मेरा नहीं, पूरा टीम का, हमारे जितने भी कास्ट एंड क्रू है सबका बहुत सारा उम्मीद है ये मूवी को लेके. सो होप फॉर द बेस्ट, और इसके लिए आप सबका सपोर्ट चाहिए. सो प्लीज़ आप सब ब्लेसिंग्स और सपोर्ट कीजिए. थैंक यू. क्या रोल है आपको, क्या तैयारी की है कैरेक्टर के बारे में? एक्चुअली एक इन्वेस्टिगेशन कैरेक्टर मेरा है आज लीड हीरो. सो उसमें बहुत अच्छा कैरेक्टर है प्ले करने के लिए, बहुत सारा सेड है उसमें, दो तीन सेड है कैरेक्टर का, और अभी तो कुछ ओपनली नहीं बोल सकता मैं, तो जब मूवी आएगा आपको पता चलेगा. थैंक यू. जो आप क्या कहोगे अपने एक्टर के बारे में? तो मुझे so Sambit ji, you know, he is from Odisha, we identified him. It's a kya bolte hai usko, ittefaq. 2 saal ya 1 saal pehle humne koi aur movie ke liye mile the, to I need to tell that my name sab Jyotsna bol ke bulate, lekin Jo Sharma is my screen name. So what time pe I introduced to him for a total different movie altogether, and wo movie shuru hote hi kuch to aisa hua ki main नहीं हो पाया तो, बट संबी जी इज लाइक वी वॉन्ट टू स्टिक विद द टीम, कि मैं हीरोइन हूँ और लीड एक्ट्रेस, एंड देन मोहन जी इज लाइक कि हम किस हमारे साथ ही उनको डेब्यू करना था. तो इंतज़ार किया उन्हें एक 2 साल
कि जब भी ये प्रोजेक्ट शुरू होगी तब भी करेंगे बोल के. तो थैंक यू फॉर दैट कि यू ट्रस्टेड इन अस इतने साल रुकने के लिए. एंड फाइनली थिंग्स आर हैपनिंग. इट्स सो स्ट्रेंज कि हम दूसरे मूवी के लिए मिले थे लेकिन वी एंडेड अप हियर, है ना. तो वी बोथ आर प्लेइंग वेरी इंपॉर्टेंट रोल. ही इज प्लेइंग पुलिस ऑफिसर एंड आई विल बी इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट. तो लॉट ऑफ डिफरेंट लव स्टोरी. आई शुड नॉट से लव. नो, इफ आई से लव मोहन जी गुस्सा हो जाएंगे. दिस इज साइकोलॉजिकल थ्रिलर. बट देर विल बी इमोशन, देर विल बी क्रुएल्टी. जैसे आप आजकल देखते हो ना कि बहुत सारे मर्डर्स हो रहे, लेकिन इतने सारे मर्डर्स मूवी आई, इसमें क्या नयापन है ना. लेकिन ये जो लेने के तरीका है बहुत बहुत अलग है, क्योंकि ये इतना क्रुएल है ना कि ऐसा क्रुएल्टी आप कभी नहीं देखे होंगे कोई और मूवी में. तो वो दिखा रहे हम कि इतना क्रुएल पर्सन भी हो सकते हैं क्या दुनिया में. एंड उसका मोटिव क्या है, क्यों ऐसा बन गया है, वो बचपन से पैदाइश ऐसा हुआ या कुछ और इंसिडेंट हुआ, क्यों ऐसा पागलपंथी, क्यों यू नो आजकल लोग बहुत हो रहे हैं. तो वो टॉपिक से मोटिव फॉर मर्डर नाम भी इसीलिए आया कि उसका मोटिव क्या है, इतने सारे मर्डर्स करके इतना पागलपंथी क्यों है, कौन है इसके पीछे. तो आप ये मूवी जब देखोगे 3-2 घंटा यू वॉन्ट इवन मूव फ्रॉम योर सीट. इतना ग्रिपिंग स्टोरी है, इतना तो बता सकते हैं. तो थैंक यू संबी जी एंड थैंक यू मोहन जी. वी आर गोइंग टू मेक इट वेरी बिग. नहीं, एक्चुअली ऐसा कुछ नहीं है कि हम आउट ऑफ द बॉक्स आउट ऑफ द ट्रैक जाके कुछ किए हैं. जो भी हमारा स्क्रिप्ट डिमांड था, जो भी स्टोरी डिमांड था, उसके हिसाब से हम किए हैं. ये तो आप जस्ट देख रहे हैं टीजर. इसके बाद हमारा ट्रेलर पे आएगा, मूवी आएगा. और आप जो वायलेंस के बोल रहे हो कि जहाँ पर मर्डर होगा तो वहाँ पर वायलेंस ही होगा, और उसको सामना करने के लिए मैं हूँ आज ये पुलिस ऑफिसर, ये इन्वेस्टिगेशन जर्नलिस्ट हैं. सो जैसे शर्मा जी बोले कि मर्डर क्यों करते हैं, क्या होता है, किस लिए करते हैं, वो सब जब धीरे धीरे धीरे. और ये एक बात है कि फर्स्ट ऑफ हम आपका क्वेश्चन मार्क रहेगा सबके दिमाग में कि क्यों हो रहा है, क्या हो रहा है. सेकंड ऑफ वो क्वेश्चन मार्क का आंसर आपको मिलता जाएगा एक के बाद एक, क्यों हुआ था फर्स्ट ऑफ में. सो टोटली. और मैं एक इंटरेस्टिंग बात बोलूँगा, जैसे शर्मा जी बोले कि हम एक दूसरे प्रोजेक्ट के लिए मिले थे, बट कोइंसिडेंटली सब डेस्टिनी के ऊपर डिपेंड है. तो ये बहुत बढ़िया सब्जेक्ट एक निकल गया था. तो ऐसे ही हम बैठ के डिस्कशन करते करते ये ऑनलाइन आया. तो उसके ऊपर कम से कम एक साल हम मेहनत किए, एक साल प्रेस स्क्रिप्ट के ऊपर मेहनत किए. सो तो जाके उसके बाद ही अच्छा स्क्रिप्ट आया. सो इट्स ऑल डिपेंड्स ऑन स्टोरी एंड म्यूजिक. म्यूजिक भी हमारा बहुत अच्छा हुआ है. सो हमारा टीम वर्क रहेगा कि एक अच्छा फिल्म लोगों के पास पहुंचाने के लिए. सो होप फॉर द बेस्ट. एज आई सेड दैट आई एम प्लानिंग टू स्टार्ट द मूवी बाय द एंड ऑफ जनवरी एंड होपफुली इन समर टाइम आई एम गोइंग टू रिलीज द मूवी इन 5 different languages, especially Telugu, Hindi, Tamil, Malayalam, and as well as Kannada. Of course, simultaneously, I am releasing this, as I said, it's a pan-world movie. I am releasing in the US also. This straight in 2 languages, straight, Hindi and Telugu. In the remaining, I am doing in Tamil and Kannada and Malayalam, it's a dubbing. And of course, I am releasing with Hindi English subtitles, probably in English also in Hollywood. In other words, in the US. No, mainly Hyderabad, honestly. Mainly Hyderabad. We already saw the location and we matched entire locations as fits for our story, our screenplay, our script. Based on that, we have already identified the locations and I am doing it in Hyderabad only. There are several big artists from Telugu film industry. Those people are also familiar in Hindi also. Bahubali actor, one actor is doing. Another one is Posani, he is very famous. He is also doing. There is a couple of other actors also doing. And also in Hindi, I am choosing a few actors from Bollywood and I am choosing and they are doing different roles in Hindi version also. And Josh, you are official production also. Sure, she is also involved as a part of McQueen Group USA. She is the owner of McQueen Group and she is involved with this movie. And Rakesh Jika is involved, right? Rakesh Jika? Rakesh is our well-wisher, definitely. And we are going to take a lot of help from him in order to choose some actors from Bollywood.
क्या होता है ना, एक जब नया घर हम करते हैं ना, उसके लिए पिलर चाहिए. पिलर स्ट्रांग होता है तो घर बहुत अच्छा रहता है. तो राकेश सर हमारा पिलर है और भाई पिलर. कुमार सर बैठे बाजू में. थैंक यू कुमार मोहन जी. प्रमोट करेंगे ना जो वेल विशर ऑफ देम. मोहन जी सच अ गुड, सच अ नाइस पर्सन. एंड वी नो दैट, वी नो दैट व्हाटएवर ही डज ही इज गोइंग टू डू फॉर द बेस्ट. ही इज गोइंग टू डू द बेस्ट एंड श्योर, बिकॉज़ यू नो आई गॉट इनविटेशन टुडे. आई थॉट आई मस्ट गो एंड विश हिम बिकॉज़ ही इज अ ग्रेट पर्सन एंड ग्रेट मेकर. He has made some other films also. All of the very big films are good films. So I know whatever he does, he will do the best, and he's the best person. Good wishes to him, to all of the people. Thank you.